काश के मैं दरख्त पर चहचहाती हुई एक चिड़िया होता जिससे कोई मुहासबा नहीं है, हिसाब किताब नहीं है। काश के मैं घास का एक तिनका होता जिससे कोई हिसाब किताब नहीं है। वो सूख जाती है तो आग में जला दी जाती है, बात खत्म हो जाती है, हिसाब किताब नहीं। कहने वाला कौन है? अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला। कुरान मजीद भी कहता है, यक़ूलुल काफ़िरु या लैतनी कुन्तु तुराबा, हाय काश के मैं मिट्टी होता, शरफ इंसानियत मुझे हासिल न हुआ होता।